अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कि मॉडर्न एज में अगर हमें सुबह जल्दी उठना हो तो हम अपने अलार्म क्लॉक या अपने मोबाइल पे अलार्म सेट कर देते हैं जो हमें टाइम पर नींद से जगा देता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि जब ये दोनों चीज़ें नहीं हुआ करती थी तो लोग इसको किस तरह से मैनेज करते थे? उस वक्त काफ़ी एक अनोखा तरीका इस्तेमाल किया जाता था। तो चलो उसके बारे में आपको बताता हूँ। दरअसल उस वक्त कुछ लोगों को खास तौर पर अपॉइंट किया जाता था जो सुबह सवेरे लोगों के घर पे दस्तक देते थे और उन्हें नींद से जगाते थे। और अगर किसी का घर दूसरी मंजिल पे होता था तो उस काम के लिए एक बांस की स्टिक का इस्तेमाल करते थे, जो आप इस तस्वीर में देख सकते हो। और इस काम को करने के लिए उन्हें हर हफ्ते कोई ना कोई सैलरी अदा की जाती थी। लाइक एंड सब्सक्राइब फॉर मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस।